मुल्तानी कूका कफ सिरप एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है जिसे मुख्य रूप से तुलसी, बसाका, पीपली, क्लोन, यष्टमधु, सतपुदीना जैसी विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियों से मिलकर बना होता है और इसे मुल्तानी फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप के उपयोग के बारे में। इस सिरप का उपयोग मुख्य रूप से सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी जैसी समस्त प्रकार की खांसी के इलाज के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है और यह एलर्जी के लक्षण जैसे कि बंद नाक, नाक बहना, आंखों से पानी आना, गले में खराश, सर्दी, गले में जलन, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी जैसी समस्त प्रकार की समस्याओं के इलाज के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है।